आज सुबह सुबह हम निकल पड़ते हैं अपनी एक्टिवा 125 लेकर। हम दुकान पर निकल पड़ते हैं। हमने दुकान से लेना है बिजली वाला एक्सटेंशन बोर्ड, क्योंकि हमने ई रिक्शा चार्ज करना है। दुकान पर पहुंचते हमें पता लगता है कि आज दुकान बंद है, क्योंकि फिर दूसरी दुकान पर जाते हैं हमें मिलता है दूसरा एक्सटेंशन बोर्ड देखने को। हाँ, हम इसे ओके कर देते हैं, लक्ष्य से पूछते हैं। फिर यहाँ दुकान पर इतने सारे कूलर रखे हुए थे, लगे हाथ कूलर देखते हुए भैया भी हमारा एक्सटेंशन बोर्ड तैयार कर रहे हो। रास्ते में जाते हुए एक और पोपट हो जाता है, हमारी एक्टिवा का सिलेंसर एक्टिवा से टूट के नीचे गिर जाता है। और उसके बाद इसकी आवाज़ सुनो। तो गाइस सिलेंसर निकल चुका है, तो आवाज़ सुनिए अब। फाइनली टाइम निकाल के आज ई रिक्शा भी धो ही लेते हैं, क्योंकि बहुत गंदा हो रहा था, काफ़ी दिनों से मिट्टी मिट्टी हो रही थी। उसके बाद इसको धनो रानी को तैयार करते हैं।